है खुदा ने इस जहां में सभी के लिए, किसी न किसी को है बनाया हर किसी के लिए। तेरा मिलना है उस रब का इशारा, मानो मुझको बनाया तेरे जैसे ही किसी के लिए। तू हम सफर है फिर क्या फिक्र है, जीने की वजह यही है मरना इसी के लिए।